बेबी, क्या हुआ है तुम्हें? माँ आप सही कह रही थी। मुझे ये खांसी हो गई है इस चिप्स से, इसमें बहुत खट्टा था। ओहो, कोई बात नहीं, कम ऑन बेबी। चलो मैं तुम्हें दवाई दिला देती हूँ, ठीक है, मेडिसिन दे देती हूँ कोई। होमवर्क ख़त्म हो गया? जी मम्मा, बस हो गया। चलो ठीक है, ये सारी बुक्स मैं उठा लेती हूँ। आप आराम करो, ठीक है, रेस्ट करो, ओके। मम्मा थैंक यू। रेस्ट करो, ठीक है। ओके बेटा। ओके मामा। जल्दी मेडिसिन ले लो, फिर ठीक हो जाओगे। ओके, टेक केयर। ओके, अब मैं रेस्ट करूँ। आई लव यू मम्मा। लव यू बेटा। हेलो। हाँ, कैन। हाँ, मैंने मेडिसिन दे दी है। अब वो जल्दी ठीक हो जाएगा। ओके कैन, कम हेयर प्लीज़। जल्दी आ जाओ। मैं फ़ोन रखती हूँ। बाय।